दोस्तों ये बेटनीसोल है दोस्तों। अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नए नए वीडियो अपडेट्स मिलते रहे दोस्तों। तो चलिए आगे हम बात करते हैं दोस्तों बेटनीसोल। दोस्तों ये बेटनीसोल खांसी में बेहतर अच्छा काम करता है दोस्तों इसमें कंपोजिशन की बात करें तो दोस्तों इसमें बेटमेथासोन सोडियम और फास्फोट टेबलेट्स है इसका कंपोजिशन। जैसे दोस्तों इसमें 5 mg का ये बेटामेथासोन सोडियम फास्फोट पाया जाता है। जैसे दोस्तों इसमें 20 टेबलेट का स्टिप होता है दोस्तों जिसको बहुत दिनों से खांसी हो, सांस हल्का फुल्का फूलता हो तो दोस्तों ये बेटनीसोल सुबह शाम और दोपहर 3 टाइम खाने से दोस्तों खांसी की समस्या जल्द से जल्द दूर होता है दोस्तों। ये सूखा खांसी में भी बेहतर काम करता है दोस्तों। और दोस्तों ये बेटनीसोल टेबलेट जो है ये इस कंपोजिशन का डेक्सामेथासोन जो है दोस्तों इसमें बेटामेथासोन सोडियम पाया जाता है। तो दोस्तों ये इस वजह से बेटामेथासोन के मदद से दोस्तों खांसी को दूर करने में बेहतर काम करता है। जिसको सूखा खांसी हो बहुत दिनों से दोस्तों, साथ में बलगम आता हो, खांसी जल्द से जल्द ठीक नहीं होता हो तो दोस्तों ये सुबह शाम लेने से 1 टेबलेट सुबह 1 टेबलेट शाम दोस्तों 2 टाइम 1 टेबलेट सुबह 1 टेबलेट शाम 2 टाइम लेने से जल्द खांसी को ख़त्म करता है और रिलैक्स पहुंचाता है दोस्तों। तो दोस्तों ये टेबलेट खाने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें ताकि आपको कोई तरह का दिक्कत ना हो दोस्तों। और इसके डोज के बारे में भी आप समझ सकते हैं अपने नज़दीकी डॉक्टर से, तो आपके हित में अब बहुत अच्छा रहेगा और इसका कोई ज़्यादा कोई इफ़ेक्ट नहीं है दोस्तों। तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें दोस्तों। तो दोस्तों हमारे वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए थैंक यू, धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।